लोगो है यहाँ पे, ये आप देख सकते हो। और उसके बाद में इसमें RGB लाइट है, RGB लाइट है और साथ साथ में RGB लाइट। अच्छा ये पुशिंग वाला है, इसमें ये नहीं है ये स्ट्रॉन्ग है, पुशिंग वाला ये ऐसे ऐसे पुश हो जाता है, उस टाइप का ही है। और ये एडजस्टेबल है, जो भी है ये एडजस्टेबल है इतना ही है। अच्छा इसके बाद में हमारे पास आ जाता है कि इधर से हमारा इसका वॉल्यूम एडजस्टमेंट और ये सारी जो कुछ एडजस्टमेंट है वो इसके पास है। ओके ये तो हो गया हमारा फाइनली। और जो इनहेंस का है वो ऊपर मिल जाता है, हमें इनहेंस जो बटन है इसके ऊपर मिल जाता है। उसके बाद में हम आते हैं इसके लिए, तो इसके लिए हम करने वाले हैं, ये इधर एक माउंट मिलता है इसका, जिसके अंदर हमें इसको घुसाना है और ये मैंने घुसा दिया। ओके ये काफ़ी अच्छा था और ये बोलने में भी बड़ा मजा आने वाला है इसके अंदर। ये कुछ इस टाइप का है, ठीक है। अब इसको हम इसका ये वाला